क्या आपका पेट भी अचानक ऐसे जोर से आवाजें निकालता है जैसे अंदर कोई म्यूजिक चल रहा हो? तो घबराएं नहीं, ये नॉर्मल है, लेकिन इसके छुपे हुए सबब जानना जरूरी है। वजह नंबर 1, खाली मैदा। जब पेट में खाना नहीं होता तो आंतें खुद को साफ करने के लिए तेज आवाज में हरकत करती हैं। यही गर गर की आवाज होती है। वजह नंबर 2, गैस और हाजमा सुस्त होना। खाना देर से हजम हो तो गैस बनती है और गैस आंतों को ढकेलकर आवाजें पैदा करती है। वजह नंबर 3, पानी कम पीना। डिहाइड्रेशन से खुराक खुश्क हो जाती है और आंतों को इसे आगे बढ़ाने के लिए ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है, आवाज़ ज़्यादा। वजह नंबर 4, जल्दी जल्दी खाना। हवा भी साथ निकल जाते हैं और ये हवा पेट में शोर मचाना शुरू कर देती है। आखिर में, अगर पेट की आवाज़ के साथ दर्द, बुखार या उल्टी हो तो ये नॉर्मल नहीं, डॉक्टर से चेक करवाएं। मैं हूं मदेशानी, सेहत की सच्ची बातें रोज़ाना।